अस्सलाम वालेकुम। मगरिबी हवाओं का कशी शिद्दत का सिलसिला आज से मुल्क के बालाई इलाकों में दाखिल होगा, जिसके ज़ेर असर आज से 11 नवंबर के दौरान बालाई और वस्ती खैबर पख्तूनख्वा, बालाई पंजाब, इस्लामाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के बेशतर इलाकों में अच्छी बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इस सिलसिले के बाद मुल्क में सर्दी की शिद्दत में इजाफा मुतवक्का है। मुल्क के दीगर बेशतर इलाकों में फ़िलहाल अगले चंद रोज़ तक में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। मौसम की पल पल बदलती हुई सूरत हाल से बर वक्त आगाह रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।